एक बार एक सूखी जमीन पर एक छोटी सी बेल उगी। सूरज की तपिश और पानी की कमी से वह रोज सूखने लगती। तभी पास के पेड़ पर रहने वाला एक तोता रोज अपनी चोंच में थोड़ा थोड़ा पानी लाकर उसे पिलाने लगा। धीरे धीरे वह बेल बड़ी हुई, हरी भरी बन गई और उसमें मीठे फल लगने लगे। तोता रोज वहीं आकर फल खाता, गाता और बेल के पास झूला झूलता। दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। लेकिन एक दिन तूफान आया, बेल टूट गई और जमीन पर गिर पड़ी। तोता उदास होकर उड़ गया। कुछ महीनों बाद वही नई बेल उगी। तोता वापस लौटा, लेकिन अब बेल ने कहा, मैं फिर से फल दूंगी, पर इस बार तुझे शेयर और कमेंट भी करना होगा।